राम राम सभी ने। आज हम बात करेंगे HMT 4022 ट्रैक्टर के बारे में। बनाया गया ये HMT कंपनी द्वारा, जो फिलहाल बंद हो चुकी है 2016 में। 4 स्ट्रोक डीजल इंजन, 3 सिलेंडर ट्रैक्टर ये। 2340 सीसी का इंजन, 40 HP की रेंज थी ट्रैक्टर की। और जो है 12 वोल्ट की बैटरी यानी 75 एम्पियर की। PTO HP की बात करें ट्रैक्टर की, 35 HP की जो है PTO पावर। टू व्हील ड्राइव में ये ऑप्शन था और 4 व्हील ड्राइव में भी शायद ये ऑप्शन आया था इसका, लेकिन जो एक दो ट्रैक्टर देखने को मिला पंजाब साइड में। फ्रंट के टायर जो है 600/16 के। और जो है बोर की बात करें 95/110 mm के बोर। लिफ्टिंग कैपेसिटी 1200 kg की। फ्यूल पंप जो है इनलाइन पंप। फ्यूल टैंक 65 लीटर का। क्लच टाइप जो है ड्राई टाइप सिंगल। 8+2 का गियर बॉक्स। कॉन्स्टेंट मैश। PTO पावर जो है 35 HP। 540 चक्कर में PTO। 6 पाइलाइन PTO। मैकेनिकल स्टीयरिंग। 13/6/28 के पिछले टायर। कूलिंग वो जो है फोर्स्ड वाटर कूल्ड इंजन। टोटल वेट जो है 20 क्विंटल ट्रैक्टर में। 3 स्टेज टाइप जो है एयर क्लीनर। ऑयल बाथ टाइप जो इसका एयर क्लीनर था ट्रैक्टर का। वीडियो आपको अच्छी लगा तो शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करिए अपने चैनल को।